दोस्तों, ककड़ी और खजूर एक साथ खाते हुए जब आप अल्लाह का ये प्यारा सा नाम या हालिमु पढ़ोगे तो इंशाल्लाह आपको 5 बड़े फ़ायदे हासिल होंगे। नंबर 1 फ़ायदा, जिस्म में ठंडक और ताकत को बढ़ाता है। नंबर दूसरा फ़ायदा, गर्मी और कमज़ोरी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। नंबर तीसरा फ़ायदा, मैदा मजबूत करता है और हाजमा बेहतर बनाता है। नंबर चौथा फ़ायदा, रोज़ा खोलने या सहरी के वक्त बहुत ज़्यादा मुफीद ग़िज़ा है। नंबर 5वां फ़ायदा, जिस्म में पानी और खून को बढ़ाता है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो को संभाल के रखिए, अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम पेज